हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कसीम्स किचन। मेरा ख्याल है कल शाम में या परसों मैंने कुछ कॉफ़ी की फ़ोटोज़ लगाई हैं और वनीला लाटे मैंने बनाई थी। ऑफ कोर्स आप फ्लेवर कुछ भी ऐड कर लें। आज स्टिल कॉन्टेम्पलेटिंग कि मैं क्या इसमें फ्लेवर ऐड करूँ, वरना सिंपल कॉफ़ी ऑफ कोर्स लाटे कैपुचिनो वट एवर, स्मॉल डिफरेंस। तो बेसिकली ये पॉट जो है ना, ये फीचर हो रही है इस वीडियो में। दिस इज़ एन इटालियन मोका पॉट। इसका मैं आपको पहले फंडा बताता हूँ कि ये चलती कैसे है। ये टॉप आप देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ से आपके पानी जो है वो कॉफ़ी में से गुज़रता हुआ ऊपर से आएगा इसमें, ठीक है। यहाँ पे एक नेट लगी हुई है, एक नेट ये आपके पास नीचे है। इसमें आपने डालनी कॉफ़ी और इसके अंदर पानी, ठीक है। और इसका साइज़ और इसका साइज़ ऑलमोस्ट सिमिलर है। बेसिकली जितना पानी इसमें है वो इवेंचुअली यहाँ से राइज़ करेगा, कॉफ़ी में से गुज़रता हुआ ऊपर आके यहाँ से बाहर स्पिल होता हुआ इसमें एक्यूमुलेट हो जाएगा। बेसिकली ये एस्प्रेसो के लिए, ठीक है। और वही एस्प्रेसो लेके फिर आपने मज़ीद उसके अंदर जो है दूध ऐड कर देना है और उससे वो कैपुचिनो या लाटे बना सकते हैं आप, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसमें पानी डालूँगा, ठीक है। पानी आपने डालना है जस्ट बिलो दिस ओवरफिल वाल्व, वरना यहाँ से बाहर निकल जाएगा पानी, ठीक है। और ऑलमोस्ट ये 1 कप वाटर गोज़ इन देयर। आई एम मेकिंग 2 cups राइट नाउ, सो आई एम गोइंग टू ऐड the other cup of milk. Okay, it goes into a pan, ठीक है। इसको अब मैं गरम भी करूँगा और साथ में इसको विस्क भी करूँगा, ठीक है जी। तो इसको मैं रख देता हूँ अभी चूल्हे के ऊपर। बट बिफोर आई स्टार्ट व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज कि इसमें अब हम कॉफ़ी फिल करेंगे, ठीक है। इसके अंदर जो है वो हम अब कॉफ़ी फिल करेंगे। तो दिस इज़ ऑलमोस्ट फुल, ठीक है। तो उसके लिए आई एम गोइंग टू प्रीटी मच फिल दिस विद कॉफ़ी। दिस इज़ ग्राउंड कॉफ़ी, रोस्टेड, प्री रोस्टेड। दिस इज़ ऑर्गेनिक, बट आप कुछ भी जो है वो यूज़ कर सकते हैं अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से, ठीक है। ऑलमोस्ट फुल। थोड़ा सा इसको स्पेस देना बीच में से पानी को क्रॉस करने के लिए। अगर आपने इसको बहुत ज़्यादा टाइट पैक कर दिया तो इट वॉन्ट रियली वर्क, ठीक है। लीव सम स्पेस इन देयर, सो डोंट पैक इट। इसके बाद आपने ये देखें, ये पार्ट इसका बिल्कुल जो है वो एम्प्टी है। इसको आपने कर देना बंद, ठीक है। टाइटली इसको क्लोज करके इसको अब हम रख देते हैं चूल्हे के ऊपर। ये हम लोग काफ़ी यूज़ करते हैं डेजर्ट में, क्योंकि इट्स क्विक। एस्प्रेसो के छोटे छोटे शॉट, स्पेशली इन द मॉर्निंग व्हेन यू वेक अप कैंपिंग के बाद, इट्स वेरी नाइस, ठीक है। इसको मैं अब आग के ऊपर रख दूंगा और जैसे जैसे ये इट स्टार्ट्स बॉइलिंग, ये पानी जो है वो ऊपर आना शुरू हो जाएगा थ्रू द कॉफ़ी। इन द मीन टाइम आई एम गोइंग टू लाइट अप द फायर, ठीक है, ताकि मिल्क जो है वो हीट अप होना शुरू हो जाए। और उसके बाद मैं जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा हीट होगा इसको मैं विस्क करना शुरू हो जाऊँगा, ठीक है ना। इसमें मैंने थोड़ी सी शुगर ऐड कर दी है, बाकी शुगर आप बाद में ऐड कर सकते हैं एज़ पर योर प्रेफरेंस। इसको आप थोड़ा सा जो है ना वो टॉप, क्योंकि आप नीचे करेंगे तो यू वोंट सी इट फॉर्मिंग वेरी क्विकली, तो आप थोड़ा सा डू इट टुवर्ड्स द टॉप। ये देखिए आप, ऑफ कोर्स मैंने अभी हीट ऑन किया, सो दिस इज़ नॉट फ्रॉम इट हीटिंग अप और बॉइलिंग, इट्स प्योरली फ्रॉम विस्किंग इट, ठीक है। आई एम गोना कंटिन्यू टू डू दिस। अच्छा ये देखिए, आई डोंट नो इफ यू कैन हियर इट, ब्रिंग द कैमरा क्लोजर। आई कैन एक्चुअली स्टार्ट to hear the sound of water boiling and going through the coffee, and it's going to start spilling out very soon. So I'm keeping the lid open just to show you guys.
और हाँ, डिसाइड कर लिया है कि आज भी वनीला लाटे बनने लगी है, क्योंकि हेज़लनट जो है वो एसेंस मिला नहीं था, और आलमंड जो है वो थोड़ा कड़वा हो जाएगा। ये देखें, ये कॉफ़ी अब इसमें से निकलना शुरू हो गई है। ठीक है, मैं इसको बंद कर दूंगा वरना देयर बी स्प्लैशेस ऑल ओवर द प्लेस। तो आई शो यू इन अ लिटिल व्हाइल वंस इट स्टार्ट्स कलेक्टिंग। ठीक है जी। और साथ में इधर जो है वो दूध जो है उसको अच्छी तरह विस्क कर रहे हैं, साथ साथ वो गर्म भी हो रहा है, और कीप एन आई ऑन इट वरना बॉयल हो जाएगा। अच्छा, समवेयर इन बिटवीन अब मैं इसमें क्या करने लगा हूँ कि इसमें मैं 3-4 ड्रॉप्स वनीला एसेंस के डालूँगा। ठीक है जी, दैट शुड बी गुड फॉर 2 कप्स, 2 to 3 ड्रॉप्स पर कप। इसको देखते हैं कॉफ़ी को, वो देखें आपको नीचे अब नज़र आ रही होगी स्टार्टिंग टू कलेक्ट। ठीक है जी। अच्छा, जब ये कंप्लीट हो जाएगा पूरा प्रोसेस, सारी आपकी कॉफ़ी बन के ऊपर आ जाएगी, तो नीचे से पानी ऑफ कोर्स ख़त्म हो चुका होगा, एंड यू विल स्टॉप हियरिंग दिस बॉइलिंग साउंड, एंड दैट्स द इंडिकेटर के जो है ना आपकी एस्प्रेसो रेडी है। ठीक है, आई विल कंटिन्यू टू विस्क दिस। ये चेक करें आप, मतलब कि इट्स फोम, इट्स लिटरली लाइक फोम, आई कैन डिग थ्रू इट, एंड आई विल कीप ऑन विस्किंग इट एंड यू विल सी इट राइजिंग। अच्छा, डिफरेंस जो है वो कैपुचिनो में और लाटे में सिर्फ उसकी विस्किंग का ही है। ठीक है, एक में बहुत ज़्यादा फोम होता है और एक में फोम कम होता है। बाकी जो उसकी बेस है एस्प्रेसो, दैट प्रीटी मच रिमेन्स द सेम। फ्लेवरिंग एडिशनली ऐड होती है। ठीक है, ये देखें, द बॉइलिंग प्लस योर विस्किंग makes it rise all the way to the top. I'm going to continue to do this. I had to kill the fire वरना ये boil हो जाता। I'll start again. ये कॉफ़ी की साउंड अभी तक आपको आ रही होगी बॉइलिंग की। लिड बार बार खोलनी नहीं चाहिए क्योंकि स्प्लैटर्स ऑल ओवर द प्लेस। अच्छा, ये देखें, ये आपकी बॉइलिंग साउंड जो है वो ख़त्म हो चुकी है, और उसको जस्ट टू रिकन्फर्म कॉफ़ी भी आनी ख़त्म हो चुकी है। नाउ आई विल स्टॉप द फ्लेम। ठीक है, इसको ऑफ कर देते हैं, और अब इसको हम कप्स में पोर कर देंगे। ठीक है ना। Oh, the smell of fresh coffee, just amazing. ठीक है, दोनों कप्स में इक्वल अब ऐड कर दें। फिर इसमें अब हम, ठीक है, कॉफ़ी इक्वली आप पोर करें। दिस इज़ लाइक अ सिंगल शॉट। ठीक है, इसके अंदर फिर आप अब दूध ऐड कर देंगे। दोनों में बराबर। ठीक है जी, उसके बाद जो है आपने इसके ऊपर ये जो क्रीम है वो ऐड कर देंगे। ठीक है, दैट्स गिव्स यू योर लाटे। ब्यूटीफुल, हाँ। चेक करें ज़रा द फोम। मेरा ख्याल है नेक्स्ट जो है ना, मैंने अब स्टेंसिल बनाना है क्यू के का, ताकि इसके ऊपर फिर मैं जो है ना अपना सिग्नेचर भी ऐड कर सकूं। पर फिलहाल जो आपकी रेडी इंस्टेंट कॉफ़ी होती है उसका एक चुटकी, जस्ट अ पिंच ऑन टॉप टू गिव इट दैट लुक। प्रेजेंटेशन के भी तो नंबर मिलने चाहिए ना। लें जी।
ये बन गई है जी आपकी वनीला लाटे। होपफुली आपको पसंद आया होगा। इसका प्रोसीजर ट्राई करें, एंजॉय करें। ऑफ कोर्स मोका पॉट आपको ढूंढनी पड़ेगी, वरना उसका एक वर्क अराउंड भी है। तो वर्क अराउंड के बारे में मैं कमेंट्स में लिखता हूँ, ताकि जो है ना, इफ़ यू डोंट हैव अ वनीला पॉट यू कैन यूज़ द वर्क अराउंड एंड मेक योर कैपुचिनो, एस्प्रेसो, लाटे, व्हाटएवर यू लाइक। ठीक है जी, साइनिंग आउट फॉर नाउ, until next time, Allah Hafiz from Kasim's Kitchen. Do subscribe, like and promote the channel if you like the videos. Thank you.